ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਅਕਲ ਸਲਾਮ ਜਦੋਂ ਹਿਜਰਤ ਫਰਮਾ ਕੇ ਮਦੀਨਾ ਤੈਯਬਾ ਆਏ ਨਾ, ਜਿਵੇਂ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਦਿਹਾਤ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਅਕਸਰ ਵੇਖਿਆ ਪੂਰਾ ਪੰਜਾਬ ਫਿਰ ਕੇ, ਅਕਸਰ ਦਿਹਾਤਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਬਾਹਰ ਇੱਕ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਦਾਰਾ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਮੈਦਾਨ ਆਉਂਦਾ ਅਤੇ ਬੱਚੇ ਉੱਥੇ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਖੇਡਦੇ। ਬਿਲਾ ਤਸ਼ਬੀਹ ਅਰਜ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮਦੀਨਾ ਤੈਯਬਾ ਦੀ ਮਸਜਿਦ ਨਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਉਸ ਦੌਰ 'ਚ ਕੋਈ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਮੈਦਾਨ ਹੋਵੇ। ਸਾਰੇ ਮਦੀਨਾ ਤੈਯਬਾ ਦੇ ਮੁਹਾਜਰੀਨ ਔਰ ਅਨਸਾਰ ਦੇ ਬੱਚੇ ਆ ਕੇ ਮਸਜਿਦ ਨਬੀ ਦੇ ਬਾਹਰ ਖੇਡਦੇ। ਉਹ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਮਸਜਿਦ ਨਬੀ ਦੇ ਬਾਹਰ ਖੇਡਦੇ ਨੇ ਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਹਜ਼ੂਰ ਨਾਲ ਬੜਾ ਪਿਆਰ ਸੀ ਅਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਬੜਾ ਪਿਆਰ ਸੀ। ਇਤਨਾ ਪਿਆਰ ਕਿ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਬਾਹਰ ਆਉਣਾ ਅਤੇ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਨੇ ਫਰਮਾਨਾ, ਬੱਚਿਓ ਕਿਤਾਰਾਂ ਬਣਾ ਲਓ। ਬੱਚਿਆ ਕਿਤਾਰਾਂ ਬਣਾ ਦੇਣੀਆਂ ਅਤੇ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਨੇ ਦੌੜ ਲਗਾ ਦੇਣੀ ਅਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਨਾ, ਜਿਹੜਾ ਬੱਚਾ ਮੈਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਹੱਥ ਲਗਾਵੇਗਾ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਨੂੰ ਇੰਨੀਆਂ ਖਜੂਰਾਂ ਦੇਵਾਂਗਾ। ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਦੌੜ ਕੇ ਕਿਸੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਦਾਮਨ ਨਾਲ ਲਿਪਟ ਜਾਣਾ, ਕਿਸੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੂੰ ਜੱਫਾ ਮਾਰ ਲੈਣਾ, ਕਿਸੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਕੰਧਿਆਂ 'ਤੇ ਚੜ੍ਹ ਜਾਣਾ, ਕਿਸੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੂੰ ਲਟਾ ਕੇ ਉੱਪਰ ਲਿਟ ਜਾਣਾ। ਬਸ ਜਿਹੜਾ ਨਬੀ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨਾਲ ਇੰਨਾ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ, ਉਹ ਨਬੀ ਅਲੀ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨਾਲ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਹੋਵੇਗਾ, ਉਹ ਨਬੀ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨਾਲ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਪਿਆਰ ਹੋਵੇਗਾ। ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਜਦੋਂ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਨਿਕਲਣਾ ਨਾ ਅਤੇ ਬੱਚੇ ਖੇਡਦੇ ਹੋਣੇ, ਉਹ ਕਿਤਨੇ ਨਸੀਬਾਂ ਵਾਲੇ ਬੱਚੇ ਹੋਣਗੇ ਜਿਹੜੇ ਬਹੁਤੇ ਨਹੀਂ ਅਤੇ ਪੰਜ ਵਾਰ ਤੇ ਰੋਜ਼ ਹਜ਼ੂਰ ਨੂੰ ਵੇਖਦੇ ਹੀ ਹੋਣਗੇ। ਜਦੋਂ ਸਰਕਾਰ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਪੰਜ ਵਾਰ ਤੇ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰਦੇ ਹੀ ਹੋਣਗੇ। ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਣਾ ਅਤੇ ਇਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਕੇ ਨਾ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਖੇਡਦਾ ਵੇਖਣ ਵਾਸਤੇ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਨਬੀ ਦੀ ਦੀਵਾਰ ਨਾਲ ਟੇਕ ਲਗਾਉਣੀ ਅਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਗਲੀ 'ਚ ਬਹਿ ਜਾਣਾ, ਵਾਹ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਤਾਜਦਾਰਾ ਤੇਰੀ ਅਜ਼ਮਤ ਤੂੰ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ, ਤੇਰਾ ਟੁਰਨ ਨੂੰ ਦਿਲ ਕਰੇ ਅਤੇ ਖੁਦਾ ਦੇ ਅਰਸ਼ਾਂ 'ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਜੋੜੇ ਟੁਰ ਕੇ ਆ ਜਾਵੇ, ਅਤੇ ਤੇਰੀ ਆਜਜ਼ੀ ਤੂੰ ਕਾਇਨਾਤ ਹੀ ਵਾਰ ਦੇਵਾਂ, ਤੇਰਾ ਬੈਠਣ ਨੂੰ ਦਿਲ ਕਰੇ ਅਤੇ ਮਦੀਨੇ ਦੀ ਗਲੀ 'ਚ ਬਹਿ ਜਾਂਦਾ। ਕਰੀ ਸਾਹਿਬ ਟੇਕ ਲਗਾਉਣੀ ਮੇਰੇ ਕਰੀਮ ਆਕਾ ਨੇ ਇੰਜ, ਉਹਦੀ ਟੋਲ ਆਉਣ ਤੋਂ ਵੀ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ। ਫਤਿਹ ਮੱਕਾ ਦਾ ਦਿਹਾੜਾ ਤੇ ਇੱਕ ਕਾਫੀਰਾ ਮਾਈ ਦੇ ਮਕਾਨ ਦੀ ਦੀਵਾਰ ਨਾਲ ਟੇਕ ਲਗਾ ਕੇ ਹਜ਼ੂਰ ਗਲੀ 'ਚ ਸਹਾਬੀ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਪੇ ਕਰਦੇ, ਅੰਦਰ ਮਾਈ ਦੇ ਕੰਨਾਂ 'ਚ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਗਈ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਆਵਾਜ਼ ਐਡੀ ਸੋਹਣੀ ਹੈ ਬੰਦਾ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਸੋਹਣਾ ਹੋਵੇਗਾ। ਇਨਸਾਨੀ ਫਿਤਰਤ ਹੈ, ਜਿਹਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੋਹਣੀ ਲੱਗੇ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਇਹਨੂੰ ਵੇਖਾਂ। ਹਜ਼ਰਤ ਮੂਸਾ ਨੇ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣੀ ਨਾ ਅਤੇ ਆਖਿਆ ਰੱਬ ਯਾਰੀ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਜਲਵਾ ਵੀ ਉਠਾ। ਤੁਸੀਂ ਇੰਟਰਨੈਟ 'ਤੇ ਵੀ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਸੁਣ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਪਰ ਜਿਹਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੋਹਣੀ ਲੱਗੇ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਉਹ ਸਾਹਮਣੇ ਬਹਿ ਕੇ ਬੋਲੇ। ਮਾਈ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੋਹਣੀ ਲੱਗੀ ਤਾਂ ਦਿਲ ਕੀਤਾ ਚਿਹਰਾ ਵੀ ਵੇਖਾ। ਮਾਈ ਨੇ ਖਿੜਕੀ ਖੋਲ੍ਹ ਕੇ ਨਾ ਆਪਣੀ ਗਰਦਨ ਬਾਹਰ ਨਿਕਾਲ ਕੇ ਗਲੀ 'ਚ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੇਖਿਆ ਅਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਚਿਹਰੇ 'ਤੇ ਨਿਗਾਹ ਪੈ ਗਈ ਅਤੇ ਮਾਈ ਤਾਂ ਖਿੜਕੀ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਦੌੜ ਗਈ। ਇਹ ਤਾਂ ਮੁਹੰਮਦ ਹੈ, ਸੋਹਣਿਆਂ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਈਮਾਨ ਬਦਲ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਮਾਈ ਨੇ ਖਿੜਕੀ ਬੰਦ ਕੀਤੀ, ਅੱਲਾ ਫਰਮਾ ਜਿਬਰੀਲ ਕਵਾਰੀ ਮੈਂ ਮਾਈ ਨੂੰ ਜੰਨਤ ਦੇਣੀ, ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਯਾ ਅੱਲਾ ਨੇ ਤੇਰਾ ਮਾਹੀ ਵੇ ਕੇ ਖਿੜਕੀ ਬੰਦ ਕਰ ਲਈ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕੀ ਹੋਇਆ, ਉਹਨੇ ਦੀਵਾਰ ਦੀ ਖਿੜਕੀ ਬੰਦ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਖਿੜਕੀਆਂ ਖੋਲ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ। ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਯਾ ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਕਰਮ ਕਿਉਂ ਪਿਆ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿਉਂ ਨਾ ਕਰਮ ਕਰਾਂ, ਉਹਦੀ ਦੀਵਾਰ ਨਾ ਢੋਲਾ ਕੇ ਮੇਰਾ ਮਾਹੀ ਖਲੋਤਾ। ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ ਫਿਰ, ਹੁਣ ਹੱਥ ਚੁੱਕ ਕੇ ਬੋਲੋ, ਮੈਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ। ਨਹੀਂ ਹੱਥ ਚੁੱਕ ਕੇ ਬੋਲੋ ਨਾ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ। ਜਿਹੜਾ ਜਿਹੜਾ ਨਹੀਂ ਹੱਥ ਚੁੱਕਦਾ ਨਾਲ ਦਾ ਬੰਦਾ ਫੜ ਕੇ ਚੁੱਕ ਕੇ ਬੋਲੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ। ਉਹ ਬੱਚੇ ਐਸੇ ਦੀਵਾਨੇ ਨਬੀ ਦੇ, ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਨੇ ਵੇਖਿਆ ਬੱਚੇ ਪੇ ਖੇਡਦੇ ਨੇ। ਇੱਕ ਸਾਹਬੀ ਨਾ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਆ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਚੱਲ ਆ ਘਰ ਚੱਲੀਏ ਬੜਾ ਖੇਡੇ। ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਵੇਖ ਕੇ ਫਰਮਾਇਆ ਖੇਲਣ ਦੇ, ਸਾਹਬੀ ਚਲੇ ਗਏ। ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਦੇ ਬਾਅਦ ਦੁਬਾਰਾ ਆਏ ਤੇ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਆ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਬੜਾ ਖੇਡ ਲਿਆ ਚੱਲ ਘਰ ਚੱਲੀਏ। ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਉੱਥੇ ਹੀ ਬੈਠੇ, ਫਰਮਾਇਆ ਖੇਡਣ ਦੇ। ਸਾਹਬੀ ਚਲੇ ਗਏ, ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਸਾਹਬੀ ਤੀਸਰੀ ਮਰਤਬਾ ਆਏ ਨਾ ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਉੱਥੇ ਬੈਠੇ। ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਕਿ ਵੇਖਾਂ ਮਾਹੀ ਦੀ ਕੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰ ਵੱਲ ਨਹੀਂ ਕਿ ਪਹਿਲੇ ਹਜ਼ੂਰ ਵੱਲ ਵੇਖਿਆ। ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਲੈ ਜਾ, ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਉਂਗਲੀ ਨਾਲ ਲਗਾ ਕੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ 'ਚ ਲੈ ਆਇਆ। ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ, ਇਹ ਦੋ ਵਾਰੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣ ਦਿੱਤਾ? ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਮੈਂ ਸੁਬਾਹ ਦਾ ਗਲੀ 'ਚ ਐਵੇਂ ਬੈਠਾ ਹਾਂ? ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਸੋਹਣਿਆ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ?
हजूर दियां अखां चथरू आ गए ते रोके फरमा तेनू की लगता मैं एवं बैठा आओ वेख इन्ह बच्चों च एक यतीम पिया खेड़ता है जे तू अपने पुत्र नू लै जांदू उस यतीम नू ख्याल आना सी कदे मेरा भी बाप होंदा मैनू भी लै आंदा फरमाया मैं सुबह का गली चौसी यतीम वास्ते बैठा कि उन्होंने ख्याल आवे जिदा कोई ना होवे उहदा कमली वाला तो है ही ना उस रसूल की अजमत तो कुर्बान बच्चों नाल ऐसा प्यार मेरे नबी का कंबली वाले मेरे सिर से प्यार दे के गुजर गए मैं सारी उम्र वाल ही नहीं कटाए जिन्होंने मुहम्मद हाथ लग गए बच्चों के सीने च नबी का प्यार हजरत अबू मखजूर रज़ी अल्लाह तआला नो वालां दी लिट पैरां तक लंबी सी कि आप जदों खड़े होंदे सन ते वाल जमीन ते लगदे सन हजरत अबू मखजूर दे ते फरमाया बचपन च इन्हां वालां नू नबी करीम ने हाथ लगाया सी सारी उम्र वाल ही नहीं कटाए ऐसा उन्हां दे सीने च प्यार मावां ने भरिया उन्हां दीआं मावां ने कुर्तियां च नबी दा इश्क पिलाया सी ना ये बड़ी तवील दास्तान है नबी करीम अलैहि सलातो सलाम बच्चों नाल प्यार ही बड़ा करते इमाम बुखारी ने काफ़ी हदीस इस हवाले नाल लिखिया बेशुमार हदीस में छोड़ के तो एक ही जुमला सुना रहा कॉल लैंदे वाली जद नमाज पढ़ के बाहर निकल देने जेड़े बच्चे की निगाह नबी दे चेहरे ते पै जांदी है वो दूसरे नूं हाथ लगा के कहंदे है साडा कमली वाला आ गया साडा कमली वाला आ गया अज साडा कमली वाला आ गया अज मैं लखद जा कुम रसूल दा तर्जमा कर रहा ओदा भी तर्जमा बंद है रसूल आ गया अज वो बच्चे भी दौड़ा लगांदे ने कहंदे ने साडा कमली वाला जिदा जिदा आया उच्चा बोले साडा कमली वाला साडा कमली वाला साडा कमली वाला आ गया अज वो महाजरीन दे बच्चे भी दौड़ देने अंसार साहबा दे बच्चे भी दौड़ देने नाले कहंदे ने साडा कमली वाला आ गया अज हदीसे पाके जांदा इना बच्चे च कोई यहूदी दा बच्चा भी खेलदा है जदों मुसलमाना दे बच्चे दौड़ देने वो कहंदे ने साडा कमली वाला आ गया अज वो यहूदियां दा बच्चा भी दौड़ दे वो भी कहंदा है साडा कमली वाला कमली वाला नबी मोमिन जाना तू भी करीब है रब दसना चाहता ईमान वाले फिक्र ना करी तेन गम ते तकलीफ आ जाए तेन पता बाद च लगता मदीने खबर पहले हो जाती है साडा कमली वाला आ गया आज बच्चे दौड़ते थे यहूदियों का बच्चा भी दौड़ता है शारहीन इस हदीसे पाक दे तहत फरमाते ने कि बच्चे का नाम सी अब्दुल कुद्दूस बच्चा यहूदियों का ते इश्क मुसलमानों दे नबी दा लग गया ते एवें निक्की जी उम्रे ना खेड़दियां खेड़दियां लग गया खेड़दियां खेड़दियां लग गया मेरा जी करता मैं तर्जमा हजरत पीर सैयद हैदर शाह बादशाह तार जदारे किरतो शरीफ की बारगाह चुकर करवा के आवा उस सैयदजादे ने इंज करके भी तर्जमा फरमाया ते आप इरशाद फरमाते ने इश्क लगा सिखेड़ा खेड़ दीनो खेड़ा भुल दिया भुल भूल गई मीठी की इधर फुले लवाली ओनू वे खुदियां खुल गई कजल पाया सियार दे देखने लई
हंजू डुल दिया डुले दिया डुल गई ते अली हैदर शाह कली मैं डुल दी कई सोनिया रुल दिया रुल गई बच्चे दे दिना दाया राम गया रातां दी नींद गई दिने भी रोंदा रात भी रोंदा है सारी रात रो के गुजार दे अर्द कर दे या लो एडी लंबी रात क्यों बनाई आ जल्दी रात मुके जाके तेरे मही दी नींद करा तयो बाबा बुले शाह ने फरमाया आ फरमा देने इश्क आप भी अबल्ला दे कम भी अबल्ले इश्क आप भी अबल्ला दे कम भी अबल्ले कुछ छड़दा नहीं ओदा कित पै जाओ पल्ले उम्र छोटी ते इश्क वड्डा लग गया राता भी रोंदा ते दिने भी रोंदा मियां साहब ने फरमाया ना इश्क जिन्ना दी हड्डी रचिया रोना कम उना ही विछड़े रोंदे मिलदे रोंदे रोंदे टुरदे राही इश्क विच मिलदियां भी रोना पैंदे ते विछड़ियां भी रोना ही पैंदा है ओ बच्चा हुण दिने भी रोंदा ते रात भी रोंदा है सूफिया फरमांदे ने जिन्नू इश्क लग जाए ओदियां तीन निशानियां होंदियां ने कितनिया भाई जिन इश्क लग जो दिया तीन निशानियां दिया पहली निशानी है रंग जर्द दूसरी निशानी है आह सर्द तीसरी निशानी है चश्मे तर जिन इश्क लग जो दी पहली निशानी है रंग जर्द उधर रंग पीला पै जाता है कमजोर हो जाता आह सर्द आशिक नु जदू वेखोगे ना वो ठंडे हौके ते हावा भरेगा हजरत ख्वाजा बायजीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह बुस्तम दी गली च जा रहे थे गली च एक दरवेश बैठा उस दरवेश ने हौका मारिया ख्वाजा बायजीद चीख मार के बेहोश हो गया होश आया तो उस बाबे दे सामने हाथ जोड़ के फरमान लगे बाबा मेरी सारी जिंदगी दी इबादत तू लै लै ते आ हौका मैनू दे दे लोग आख्या बायजीद अपनी जिंदगी दी इबादतां दे के हौका पिया मंगना है आपने फरमाया तो बेनियाज़े हो रहे कयामत नूं मेरी इबादत कबूल ही ना करे पर अपनी बलाए दी निगाह नाल वेख्या इस बाबे ने फर्श ते बह के इश्क दा हौका मारिया खुदा दा अर्श हिला के रख दिता सो ए आशिक दा हौका है रंग जर्द आह सर्द चश्मे तर मतलब वो रोंदे ने तर रहिंदी उहनां दी अखां हर वेले मिलदे रोंदे विछड़े रोंदे रोंदे टुरदे राह वो बच्चे च इश्क दीआं तिन्नों निशानियां पूरियां दिन ब दिन कमजोर होता जा रहा नबी करीम नमाज पढ़ ना होते तो लोटा पानी दा भर के हजूर दे आवन तो पहले खड़ा रहिंदा यहूदियां दा बच्चा तो मेरे नबी नु वुजू करांदा हजूर वुजू करके मस्जिद च नमाज पढ़ देने तो बाहर खलो के ना तो मेरे नबी दियां दावें वेखदा रहिंदा गर्मियां दी दोपहर वेले जो बच्चे खेलन नहीं आते बच्चा दरवाजे खड़का के बच्चे कहिंदा आओ यार खेडिए ते लोगां दे बच्चां नूं धुप्पे च खेडे लगा देंदा ते आ मस्जिद नबी दी दीवार नूं टेक लगा के ते हुज़ूर दे होजरे वल वेखदा रहिंदा है कदों बाहर आओगे सुभान अल्लाह माशा आराम भी गया ते नींदां भी गईयां ते सारी जिंदगी दे सुकून भी लुटे गए थोड़ा जिहा रंग पेश कर देवां हज़रत सखी सुल्तान ने बाहू दे कलब दी नोक ते रख के आप इरशाद फरमांदे ने इश्क माही दे आए लाया इन लगिया कौन बुझावे हूँ मैं की जाना जात सके दी जेड़ा दर दरे जा झुकावे ना खुद सोवे ते ना सोवन देवे हथी सुतियां जगावे ऊ मैं कुर्बान
इस इश्क थी बाहो जेड़ा बिछड़े यार मिला कौन है। दिवाली नमाज पढ़ के निकल दे सारे बच्चे ना प्यार कर दे ते यहूदी दे बच्चे दे सिर ते भी प्यार करके गुजर जा दे। एक दिन सरकार नमाज पढ़ के बाहर आई यहूदियां दा बच्चा विच कोई नहीं सरकार नमाज पढ़ के गुजर गए अगले दिन आए वे क्या यहूदियां दा बच्चा कोई नहीं नबी करीम गुजर गए जदू तीसरा दिहाड़ा आया वे क्या यहूदियां दा बच्चा कोई नहीं नबी करीम बच्चा च खलो गए फरमाया बच्चो मेरा यार किथे बच्चिया ने अर्ज की कमली वाले ओ यहूदियां दा बच्चा ए अज तीन दिन गुजरे बड़ा बीमार है मोमो बोलदा नहीं अख खोलदा नहीं अर्ज की कमली वाले दी मां भी रोंदी ओदा बाप भी रोंदा मेरे आका ने फरमाया साहब आओ मेरे यार दा पता लग आइए ओनू दस के आइए ते लजिया नल नहीं लई लज पाला नल लई मेरे यार दा पता लेके आइए इधर सरकार साहबा नू लेके टुरे उधर बच्चा मां दी गोदी च अज तीन दिन गुजरे बेहोश बच्चा शदीद बीमार दिले ना शाद की हालत दिले ना शाद ही जाने औलाद का गम की साहिब औलाद ही जाने दुआ करिया करो सैयद फातिमा तो ज़हरा दे बच्चे बच्चियां दा सदका अल्लाह किसी नू बच्चे बच्चियां दा गम ना देवे अल्लाह औलाद दा गम ना देवे बच्चा बेहोश है ते मां दे अथरू पुत्र दे चेहरे ते डिग दे ते मां मथा चुम चुम के कहंदी है वे तेरी मां मर जाए अज तीन दिन गुजरे मैनू किसी मां नहीं आख्या ना कुछ खादा ते ना कुछ पीता वे उठ वे अखां खोल तेरी मां मर जाएगी बाप वांदी खलो के रोई जावे ते मां सरहाने बैठ के रोवे इधर सरकार सहाबा नू लेके टुरे आ रहे हदीसे बाकी जांदा अचानक बच्चे दियां अखियां खुल गईयां ओदी मां दी जान च जान आई मां मथा झुके कहन लगी वे पुत्रा दस की खाना ही की पीना ही ओदे बाप ने पवा तवले आके सीने ला लिया कहन लगा पुत्रा निक्की जी उम्रे केड़े रोग ला लेनी उठ हकीम खुल ले चला आ जा तबीब खुल ले चला बच्चा रो के कहन लगा वाह वाह जेड़े रोग मैनू लग गए ने हकीम खुले इलाज नहीं रब दे हबीब खुले इलाज ओदे बाप दी गल समझ च ना आई बच्चे दा हदीसे पा के जांदा आखरी बेला आ गया इधर मौत दे फरिश्ते दरवाजे च आ गए बच्चे नु आखरी हिचकियां शुरू हो गई बच्चा दरवाजे वल वेखदा रोई जांदा दरवाजे वल वेखदा रोई जांदा नाले अपने सीने च कह रहा कमली वाले मैं तेनों रोज मिलने आंदा बच्चा दरवाजे वाल वेखी जाए ते रोई जावे ते रो के पिया आखे माही अजे कदे जांदी वारी आ जाए ना ते तेरा जांदा कुछ नहीं ते मेरा कम बन जांदा ही दुआ करिया करो आखिरी वेले सोना आ जावे ते माही राजी राजी आवे तो बच्चा दरवाजे वाल वेखदा ते रोई जांदा ते आवाजां दे रहा अपने दिमाग ते अपने सीने दे अंदर माही कदे आ जा आखिरी हिचकियां मेरा ईमान कहंदा बच्चा रो के कहंदा है याद तेरी दा मैं दीवा पालिया याद तेरी दा मैं दीवा वाले मैं आखिरी गल कर रहा इशा दी नमाज तो लेके ते रात तकरीबन 12:30 बजे तक तुसी बैठे हो असी इत्थे महफिल वाले नु अपने चेहरे वखान नहीं आए भाई मोहसिन नु असी लंगर खान ते सुभान अल्लाह ते हाथ खड़े करन नहीं आए असी इक्को कम आए सा कि याद तेरी दा दीवा वाले असी अपने महबूब दी याद दा दीवा बालन आए सा हुण मैं सारे नु दावत नहीं देंदा जिन्ने ते दीवा सीने चो बालिया ना वो अपने हाथ बुलंद कर ले अखियां बंद कर ले
अज इंज करके आवाज मारो जिम्मे बंदा आखिरी वेले आवाज नहीं मारता माही नो जिम्मे आखिरी वेले तमन्ना आती है ते दुआ करिया करो सोना आ जाए यकीन करे जे तुहाडे मेरे बुलाउन दी देर ओदे आउन दी देर कोई नहीं ओनू ते गुलाम कबर विच बुलावे ते उत्थे भी आ जांदा है माही ते कबर च भी आ जांदा है गली विच टुरदे बंदे नू आवाज मारिए ना ते ओ भी एक बारी मुड़ के वेखदा है ते नबी नू आवाज मारिए नबी नहीं वेखदे हैं कदे आवाज मार के ते वेख हुण जिन्हें जिन्हें दीवा बालिया मिल के मेरे नाल पड़े हैं याद तेरी दा मैं दीवा मुझ पा दे याद तेरी दा मैं दीवा पालिया याद तेरी दा मैं दीवा पालिया जा पल जुल्फा वालिया ए जुल्फा वालिया उन्हें आवी जा पल जुल्फा वालिया बच्चा दरवाजे वाल वेख दरुई जाता है पाप सीने न लगा के कह लगा पुत्रा रोना क्यों है कह लगा बाबा मैं टुट चले जल्दी कर मेरा यार बुला के लाया मैं जाती बारी यार वेख के मरना चाहना ओदी माओ दी चीख निकल गई बाप ने ख्याल आया को मुसलमाना दा बच्चा यार रवेगा कह लगा पुत्रा दस तेरा यार कौन है कह लगा बाबा मेरा ओ यार है जेड़ा जग दा भी यार है रब दा भी यार है ओदे बाप ने घूरी पा के वेख्या एडी निकी उम्र किड्डी उची जगह ने ओ लाई आई ना रो के कहन लगी मेरे पुत्र नु कुछ ना होए आखी मेरा पुत्र ठुर चले आई जल्दी कर जेड़ा भी एदा यार है बुला के ले आ ओदा बाप दरवाजे वल दौड़िया अचानक दरवाजे च जाके ओदा बाप रुक गया बच्चा कहन लगा बाबा जांदा नहीं कहन लगा पुत्रा पुत्रा किवें जावां मुसलमाना दा नबी है पता नहीं साडे घरे आवे के ना आवे बच्चा कहन लगा बाबा ओ बड़ा लजपाल है ओनू जेड़ा बुलावे जदू बुलावे जिथे बुलावे ओ आ जांदा जिथे बुलाइए आ जांदे बच्चा कहन लगा बाबा बड़ा लजपाल नबी है ओनू जेड़ा बुलावे जिथे बुलावे जदू बुलावे ओ आ जांदा حضرت امام مالک ورگا ہوئے جنہیں فرماتے ہیں جو ہو سنبھالی ایک رات بھی زندگی دی ایسی نہیں گزاری جس رات حضور دی زیارت نہ کیتی ہوئے ہوئے بلان والا حضرت امام بصیری ورگا کوئی شیخ سادی ورگا کوئی حضرت خواجہ غلام فرید کوٹ مٹھن دے تاجدار ورگا خواجہ غلام فرید فرماتے ہیں ایک دن یار دی سکھ نے تنگ کیتا میں کوٹھے تے چڑھ کے مدینے والوں منہ کر لیا سبحان اللہ تے کوٹھے چڑھ کے تے آواز دیتی تے آواز انج دیتی آ میں ڈڈھولا کراں بیٹھ زاری آ میں ڈڈھولا کراں بیٹھ زاری میں مکدی مکاواں میں مکدی مکاواں تجھ پیوں میں ہاری آ میں ڈڈھولا کراں بیٹھ زاری بلاؤن والا تے ہو ادھر باپ گلی چ نکلیا تو ادھر حضور گلی چ آ گئے خدا باپ قدم پھڑ کے کہنے لگا سونے جلدی آویں میرا پتر ٹر چلے آئی جاندی واری وے تینوں ویکھ کے مرنا چاہندا ہے حضور نے فرمایا چل میں اپنے یار دا پتہ ہی لین آ رہا سا ادھر سرکار دروازے چ پہنچے نا تے ادھر موت دی حلک نے جدوں پکڑ لیا نا حلک نو تے بروح پرواز کرن لگی बच्चा रो के कहन लगा दो घड़ियां ठहर जा तकदीरें
लगियां तोड़े निभा लैन दे खुद जान हवाले कर दे सा इस जान तमालिक लैन दे अचानक बच्चा मां की गोदी चुट के बह गया कि मां कह लगी वे पुत्रा लेट जखी आया कह लगा या मां मेरा यार आ गया अम्मा दरवाजे वाल वेख के कह लगी वे लेट जा कोई नहीं आया कह लगा या मां खुशबुआ पियां दस दिया ने दरवाजा खोलिया ते बच्चे की निगाह हजूर दे चेहरे ते पई नो ते कहन लगा मां ओ वेख मेरा यार आ गया सुभान अल्लाह सरकार ने आके मरहबा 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 अम्मा वेख मेरा माही आ गया सरकार ने आके ना ते उस बच्चे दा सर गोदी च रखिया ते मत्था चुमिया ते मेरे करीम ने फरमाया तेरा की हाल है हाय हाय जद माही पुछे की हाल है इते पुछना किसे माही वाले को किसे महबूब वाले को अल्लाह दे नबी अयूब अलैहि सलाम 18 साल बीमार रहे 18 साल दे बाद शिफा मिली एक दिन जिब्रील आके पूछा हुण की हाल है फरमाते ने पहले नालों मंदा ही हाल है अर्ज की 18 साल दे बाद सेहत मिली है ते फरमाते हाल मंदा है फरमाते ने बीमारी हुई चंगी सी रब रोज पूछदा सी की हाल है जदों माही पूछे की हाल है अगर वो पूछ ले हमसे तुम्हें किस बात का गम है तो फिर किस बात का गम है अगर वो पूछ ले हमसे कदों माही पूछे की हाल है वो बच्चे ने पूछा की हाल है कह लगा तुझे क्या बताऊं मेरे हम नशी तेरे सामने मेरा हाल है तेरी एक निगाह की बात है मेरी जिंदगी का सवाल है बच्चे ने आखिरी हिचकियां आ रही तो कह लगा की दसा कि हाल सुनावा दिल का कोई महरम राज नहीं मिलता जो सोने नु वेख्या ते कहन लगा हुन मर के भी नहीं मरदा जे तेरी नजर हो है। बच्चे आखरी हिचकी लई ते नबी करीम ने फरमाया सारी जिंदगी मेरिया रावां च गुजार के टुर चले आए जाती वारी पढ़ मुहम्मद दा कलमा फरमाया तेरा मेरा वादा रहा मैं कयामत नु जन्नत च नहीं जाना जब तक तेरी बांह फड़ के नाल ना लै जावां वो बच्चे ने जाती वारी मां वल वेख्या ते मां दी ते चीख निकल गई उन्हें बाप वल वेख्या ते बाप कहंदा पुत्रा जो तेरा यार कहंदा जाती वारी ओही करी जा बच्चे ने आखिरी वेले अख रखी नबी दे मुख ते ते कलमा शहादत पढ़िया ते बच्चे दी रूह परवाज कर गई मेरा ईमान कहंदा रूह भी जांदे आखदी ए लै सजना अतोड़ निभाई ते जान तेरे ना लाई जे तू राधी हो जावे ते मिल गई कुल खुदाई मथा चुम के उठ के फरमाया अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अनकज़हु मिनन नार फरमा शुक्र उस रब दा जिन्हें मुहम्मद दे सदके नु दोज़ख दी अग तो बचा लिया फरमा सहाबा बच्चे दा कफन दफन दा इंतजाम करो एदा जनाजा मैं आप पढ़ावांगा फिर आशिक का जनाजा है जरा झूम के निकले महबूब की गलियों से जरा घूम के निकले उस बच्चे दा जनाजा मदीने दी गलियां चुट रहा गलियां च कोहराम मच गया सहाबा रोंदे जा रहे कौलेंदे वाली बच्चे दे जनाजे ना टुरदियां टुरदियां अपनियां हड्डियां मुबारक चुके अपने पंपा पहाड़ पे चल देने थोड़ी दूर जाके मेरे नबी ने अपने पप मुबारक उठा ले सरकार अपनिया पैरों दी उंगलियां दे बदन ते टुर देने किसे ने अर्ज की कमली वाले जे पैरों च तकलीफ है मोढ़ियां ते चुक लेने फरमाया तकलीफ कोई नहीं मेरे यार दे जनादे च फरिश्ते ही इन्हें आए ने पैर रखन दी जगह ही नहीं मिल जनादा पढ़ा के दफन दा वेला है हजूर कबर च उतर गए फरमा लियाओ मैं हथी टोरा कबरे च रख के जिन्हों हथी मुर्शद टोर दे रास मजाउन दी लोड़ ही नहीं उस बच्चे नु कबर च रख के जदों कबर बनाई ते साबा रो रहे पर हजरत अबू हुरैरा ते सब दर्द ना रोए के साबा पूछे अबू हुरैरा बच्चा तेरा की लगता है इंज क्यों रोना है फरमाते ने लगता कुछ नहीं बच्चे दे मुकद्दरा ते नाज करके रोना के वाओ बच्चा नमाज तू नहीं पढ़ी रोजा तू नहीं रखे हज तू नहीं किया ज़कात तू नहीं दी एक यार दा इश्क ही कमा के टुर चले
ਯਾਰ ਹੱਥੀ ਜਨਾਜ਼ਾ ਪੜਾ ਕੇ ਆਪ ਦਫਨ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਕਦੇ ਤੂੰ ਨਾ ਮਰ ਦੋ ਮੈਂ ਹੀ ਮਰ ਜਾਂਦਾ, ਅੱਜ ਕਦੇ ਤੇਰੀ ਜਗ੍ਹਾ ਮੈਂ ਹੀ ਮਰ ਜਾਂਦਾ। ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿੰਨਾ ਪੜੀਆਂ ਇਸ਼ਕ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਉਹ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਮਰਦੇ, ਮਰਦਾਂ ਦੇ ਦਰਬਾਰਾਂ ਉੱਤੇ ਆ ਵੇਖ ਲੈ ਦੀਵੇ ਵਲਦੇ। ਬਈ ਜਿਹੜੇ ਦੋਸਤਾਂ ਨੇ ਮੇਰੀ ਅੱਜ ਦੀ ਤਕਰੀਰ ਔਰ ਮੇਰੀ ਆਵਾਜ਼ 'ਚ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਮੌਜੂਆਤ ਅਤੇ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਤਕਰੀਰਾਂ ਆਪਣੇ ਮੋਬਾਈਲ ਦੇ ਮੈਮਰੀ ਕਾਰਡ 'ਚ ਕਰਵਾਉਣੀਆਂ ਨੇ, ਮਦੀਨਾ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਵਾਲੇ ਆਏ ਨੇ ਸਬੜਿਆਲ ਤੋਂ, ਇਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਤਕਰੀਰਾਂ ਲੈ ਜਾਓ, ਸੁਣੋ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਇਮਾਨ ਤਾਜ਼ਾ ਕਰੋ।